उडीना से खबर सामने आ रही है जहां पर एक औरत इलेक्ट्रिक शॉक लगने की वजह से वहीं पर अपना दम तोड़ बैठती है। जी हाँ नाज़रीन, बड़े ही अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है। और जैसा कि आप जानते हैं कि आज सुबह कश्मीर वैली में अर्थक्वेक जो है वो हिट हो गया। लगभग मैग्नीट्यूड की हम बात करें तो 4.8 4.9 मैग्नीट्यूड का अर्थक्वेक जो है वो यहाँ पर हिट हो गया, जिस सब में एक अफसोसनाक खबर जो है वो उडीना से सामने निकल कर आ रही है, जहां पर एक औरत जिसका नाम रफीका बेगम बताया जा रहा है और उसकी एज की बात करें तो 45 इयर्स की बताई जा रही है, और इलेक्ट्रिक शॉक लगने की वजह से वो वहीं पर अपना दम तोड़ बैठती है। रिपोर्ट्स के मुताबिक ये भी कहा जा रहा है कि उसको वहां पर जो ही इंसिडेंट पेश आता है वहां पर उसको नजदीकी हॉस्पिटल लिया जाता है, जहां पर डॉक्टर्स उसको मुर्दा करार देते हैं। मैं आपके लिए एक बार फिर से दोहराऊं कि आज सुबह ही हमने देखा कि लगभग 4.8 4.9 का अर्थक्वेक मैग्नीट्यूड यहाँ पर जो है वो हिट हो गया, और ज्यादातर श्रीनगर में और बारामुल्ला से जलजले के झटके जो है वो महसूस किए गए। और उडीना से खबर सामने आ रही है जहां पर इसी अर्थक्वेक के दौरान एक औरत जिसका नाम रफीका बानो बताया जा रहा है, 45 इयर्स उसकी एज बताई जा रही है, इलेक्ट्रिक शॉक लगने की वजह से वो वहीं पर अपना दम तोड़ बैठती है। उसके बाद जो ही इंसिडेंट पेश आता है वहां पर उसको नजदीकी हॉस्पिटल लिया जाता है, जहां पर डॉक्टर्स उसको मुर्दा करार देते हैं। पुलिस की बात करें तो पुलिस ने नोटिस भी जारी की है। अब क्या कुछ पुलिस इन्वेस्टिगेट करती है वो भी देखा जाएगा। दीगर अपडेट्स के लिए आप हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए तामिल अर्शाद।